नमस्कार दोस्तों, आज हम आपके लिए एक और नई वीडियो लेकर आए हैं। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि जुकाम यूं तो बहुत मामूली लगता है, पर ये बहुत ही परेशानी देता है। आजकल इस रोग से अधिकतर लोग प्रभावित हैं। सर्दियों का मौसम जो है, परंतु ये रोग किसी भी मौसम में हो सकता है। बस सर्दियों में जुकाम होने की संभावना अधिक होती है। जुकाम होने के कारण अनियमित खान पान, मानव शरीर के रक्त में अम्लीय और क्षारीय पदार्थों की मात्रा बराबर होनी चाहिए, परंतु जब हमारे भोजन में श्वेत क्षारीय पदार्थ, चाय, नमकीन, घी, तेल युक्त चीजों की मात्रा अधिक होती है, तो हमारे शरीर के रक्त में कफ अथवा अम्लीय पदार्थों की मात्रा बढ़ जाती है, जो जुकाम का कारण है। इसके साथ ही मौसम में परिवर्तन, ठंड लगना, ठंडी चीजों का अधिक सेवन करना, गर्म सर्द आदि भी जुकाम रोग के कारण हैं। जुकाम के लक्षण: 1. सर्वप्रथम, सर्दी जुकाम होते ही बड़ी आंतों में कब्ज रहने लगता है, जिससे भूख कम हो जाती है। 2. इस रोग के कारण सर व कमर में दर्द, शरीर में हल्का बुखार व नाक से पानी गिरने लगता है। 3. इसके साथ ही तेजी से छींक आती है, शरीर में थकान व सुस्ती का अनुभव होता है। 4. इसके कारण जब कंठनलिका प्रभावित हो जाती है, तब गले में खराश का अनुभव, थूक निगलने और ठोस भोजन करने में कठिनाई होने लगती है। जुकाम के घरेलू उपाय: इन घरेलू उपायों से आपका जुकाम ठीक ना हो, ऐसा मुश्किल है, क्योंकि हर किसी का शरीर और उससे जुड़ी समस्या अलग अलग होती हैं। वैसे तो जुकाम के लिए ये घरेलू उपाय बहुत ही कारगर हैं, पर आज हम जो घरेलू उपाय साझा करने जा रहे हैं, उनमें से कोई ना कोई एक तो आपके लिए कारगर साबित होगा ही। 1. शहद और अदरक का रस 1-1 चम्मच मिलाकर सुबह शाम पीने से जुकाम ठीक हो जाता है। 2. नागरबेल अर्थात पान के 2 से 4 पत्ते चबा लेने से सर्दी जुकाम ठीक होता है। 3. हल्दी और दूध गरम कर उसमें गुड़ मिलाकर पीने से जुकाम, कफ व शरीर में होने वाले दर्द से राहत मिलती है। 4. अजवाइन को पीसकर उसमें प्याज का रस मिलाकर शरीर पर मलने से जुकाम में पसीना आता है, जिससे शरीर में स्फूर्ति चेतना आती है और जुकाम में आराम मिलता है। सुबह शाम अजवाइन की फनकी लेने से भी आराम मिलता है। 5. सौंठ के चूर्ण में गुड़ व थोड़ा सा घी डालकर 30 से 40 ग्राम भर के लड्डू बनाएं। ये लड्डू सुबह शाम खाने से जुकाम दूर हो जाता है। 6. काली मिर्च का चूर्ण दही व गुड़ के साथ रोज सुबह शाम खाने से दीर्घकालीन जुकाम ठीक हो जाता है। गर्म दूध में काली मिर्च का चूर्ण डालकर पीने से भी जुकाम व खांसी दूर हो जाती है। 7. प्रतिदिन थोड़ा खजूर खाने के बाद 4-5 घूंट गर्म पानी पीने से कफ पतला होकर बाहर निकलता है, फेफड़े साफ होते हैं और सर्दी जुकाम दूर होने से सेहत फिर से दुरुस्त हो जाती है। तो दोस्तों, इस प्रकार से आपको हमारी ये लाभदायक वीडियो कैसी लगी, हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। और साथ ही यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही बेल आइकन पर भी क्लिक करें, जिससे आपको हमारी आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। धन्यवाद।